आइए देखते हैं कि इस बार लिटिल पांडा अपनी मदमा की मदद कर पाएगा। लिटिल पांडा साथ खड़ा होता है, वो वॉशिंग मशीन में कपड़े धो रही होती है, वो सारे वॉशिंग मशीन में कपड़े डाल देती है और इन्हें मालूम नहीं होता कि लिटिल पांडा साथ खड़ा है। वो अंदर चला जाता है और वो मशीन के अंदर फंस जाता है, उसे निकलने का कोई रास्ता नहीं मिलता हो और लिटिल पांडा की मदद फोन पे बातों में लगी हुई होती है और हंस रही होती है। इन्हें अचानक से एक आवाज़ आती है, वो भागती हैं, दौड़ती हैं, देखती हैं कि लिटिल पांडा तो वॉशिंग मशीन में रह गया। वो पांडा भी आता है और उसको बीच में से निकालते हैं और दोनों मिलकर रोना शुरू हो जाते हैं। वो लिटिल क्यूट पांडा की जोर जोर से रोना शुरू हो जाता है क्योंकि उसे तकलीफ हो रही होती है, लेकिन वो बच जाता है और वो